नमस्कार भाइयों, अभी मैं उत्तराखंड से रामनगर मोचान से लाइव हूँ। अभी समय हो रहा है 3:30 बज रहे हैं और अभी यहाँ पर मोचान पर खड़ी एक इनोवा पे एक जंगली हाथी ने हमला किया है, तो उसका मैं आपको लाइव स्टेटस दिखाता हूँ और कुछ व्यक्ति यहाँ घायल भी हुए हैं। आप देखिए। आपका समय क्या फोन है? MI का। हाँ, इसमें एक मैनुअल बटन होते हैं, इसमें दिन में फोटो दिखाता है, रात की फोटो दिन में। ये वो गाड़ी है। देखते हैं रात को उसमें अगर दिन में है ना, रात को फोटो खींच। और ये हाथी ने अपनी सूंड से इस पे वार किया है। टॉर्च जलाना। कल दोस्तों एक दिल से आवाज़ आई कि अपने गांव की तरफ थोड़ा सा रुख मोड़ना चाहिए, तो इसलिए मैंने अपने गांव की ओर रुख किया है मात्र 2-4 दिनों के लिए। यहाँ पर अभी बहुत ही ठंड है। देखिए, मैंने भी एक जैकेट पहन रखा है इस तरह से। और अभी रास्ते में हमको मोचान तक आने तक कुछ हिरण भी दिखाई दिए हैं और बहुत ही अच्छा अभी क्लाइमेट है और थोड़ी धुंध है और ठंड भी काफ़ी ज़्यादा हो रही है यहाँ पे। और अभी कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि समय अभी 3:30 बज रहे हैं। देखिए, आपको ऊपर दिख रहा होगा, ये आपको यहाँ से मनाली, यहाँ से मानीला 60 किलोमीटर है और भी काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ पर और आगे लाइव आपको दिखाता रहूँगा। दो पहले निकल गए, फिर जो बीच वाले। और यहाँ पर लोग बाग उस हाथी की वार के बारे में चर्चा करते हुए, यहाँ पर टैक्सी ड्राइवर भी बैठे हुए हैं और सवारियाँ भी बैठी हुई हैं। और अभी मोचान पर सारी गाड़ियाँ खड़ी हैं। लगभग ये 4 बजे सुबह ये गेट खुलेगा और अभी कुछ समय यहाँ पर खुलने में बाकी है। ये देखिए, सारी गाड़ियाँ अभी बैक से लगी हुई हैं, बैक लगी हुई हैं सारी गाड़ियाँ अभी मोचान के गेट के सामने खड़ी हैं। और ये हमारे भांजे श्री हैं, ये दिल्ली से आए हैं आज और हमें अभी रामनगर मिले हैं, इनको साथ में ले लिया। और ये विक्की है, ये भी दिल्ली से आए हुए हैं, तो इनसे भी मिलिए। हाय करो आप। हेलो। हाँ।